कैलाश पर्वत कामरा पटाने के लिए मिट्टी से एक बुलडोजर बना रहे थे। तभी एक राक्षस आया और बोलना, यह कैसा बुलडोजर है, मैं तो इससे बेहतर बना दूंगा। फिर दोनों में मुकाबला तय हुआ और राक्षस ने चांदी का सुंदर सा बुलडोजर बना दिया। रक्षा के साथ ही खुशी से चिल्लाने लगे, हमारी जीत होगी। फिर भगवान शिव ने अपनी शक्ति से एक सोने का चमकदार बुलडोजर बना दिया। फिर देवता बोले, सच्चा धर्म ही जीतेगा। फैसला आपके हाथ में। शिव जी को जीतने वाले लाइक और सब्सक्राइब करें और राक्षस को जताने वाले कमेंट करें।